अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्हम्दुलिल्लाह से आज हमारे बैरिया एनक्लेव के 8 मरला प्रोजेक्ट की फ़र्स्ट फ्लोर की स्लैब कंप्लीट हो गई है। इस स्लैब की डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। इस प्लॉट की अगर बात करें तो ये 8 मरला 30-60 का प्लॉट है। इसकी जो फर्स्ट फ्लोर की छत है इसमें हमारा अप्रॉक्सीमेटली विद बीम के साथ और स्टेयर के साथ 2.3 टन स्टील यूज़ हुआ है। इसके साथ 130 बैग की कंक्रीट हुई है, जिसमें सीमेंट के 130 बैग लगे हैं। इसके साथ साथ अप्रॉक्सीमेटली 600 क्यूबिक फुट हमारी सैंड यूज़ हुई है और तकरीबन 1200 क्यूबिक फुट तक हमारी इसमें क्रश यूज़ हुई है। फर्स्ट फ्लोर की स्लैब के साथ हमने बैरिया एनक्लेव में जो पैराफिट वॉल होती है उसके डावल्स भी खड़े की हैं। बैरिया में अच्छी चीज़ ये है कि सोसाइटी की तरफ से रिकमेंडेड है कि आप पैराफिट वॉल ब्रिक्स की ना बनाएं, कंक्रीट की बनाएं, जिसमें क्रैक्स कम आते हैं। स्लैब के अंदर हमने स्टील की रीइंफोर्समेंट को मेक श्योर किया है कि अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर डिज़ाइन और जितने भी बीम्स हैं और जितने भी कॉलम कैप्स हैं वो प्रॉपरली इसकी कंक्रीट की प्योरिंग की जाए। नेक्स्ट स्टेप में हम मेक श्योर करेंगे कि 14 डेज़ तक इसकी शटरिंग रहे और साथ इसकी प्रॉपर क्यूरिंग होती जाए। उसके साथ साथ हम नेक्स्ट स्टेज में हम इसके बाद हमारे पास इस ममटी का और पैराफिट वॉल का रह गया है और ओवरहेड वाटर टैंक के स्टेप्स रह गए हैं, जो हम आपको टाइम के साथ अपडेट करते रहेंगे। बैरिया एनक्लेव या जोन 4 या इस्लामाबाद के किसी भी सेक्टर्स में अपना घर बनाने के लिए आप EK एक्सीलेंस बिल्डर की टीम के साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।